दोस्तों स्प्लेंडर ये V6 है, ये कल ये गिर गई थी तो उसका बाद ये स्टार्ट नहीं हुई, इसका करंट चला गया था। तो हमने सारे चेक करने के बाद इसका बैक एंगल सेंसर ये निकाला है, उसके बाद इसमें करंट आ गया है और हम स्टार्ट करेंगे इसको, फिर बताएंगे क्या प्रॉब्लम है। करंट भी सही आने लगा अब।